अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्यूज़ रोज़ाना चैनल में आपका इस्तकबाल है। आज की अहम खबर, जमात उलमा पिंपरी चिंचोड़ की तरफ से सैलाब ज़दगान का ताउन। जमात उलमा पिंपरी चिंचोड़ मक्का मस्जिद, देहू रोड, कुदलवाड़ी, मोशी, चिकली, जादववाड़ी, दापोड़ी, कासरवाड़ी, डांगे चौक, अकुर्डी, इन तमाम मस्जिदों से 700 किट का राशन इकट्ठा किया गया। एक किट का खर्च 1000 रुपये है, जिसमें 200 किट का पैसा जमात उलमा महाराष्ट्र ने ताउन किया। ये सब सामान 2 गाड़ियों में भरकर जमात उलमा पिंपरी चिंचोड़ के सदर हाजी गुलजार और 20 आदमियों के वफ्द के साथ रवाना किया गया। पश्चिम महाराष्ट्र के कुरुंडवाड, इचलकरंजी, शिरूड, नरसीवाड़ी, कुपवाड़, तेरवाड़, शिरटी असूड़, राजापुर, चिदरापुर, इन तमाम गांव में मकामी जमीयत की मदद से तमाम वफ्द के हाथों से तकसीम किया गया। जमात उलमा पिंपरी चिंचोड़ तमाम अहले खैर का शुक्रिया अदा करती है। अभी तक जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।